सोच समझ कर तुमने जो सबकी तकदीर बनाई, मेरी बारी खत्म हुई क्यों तेरे कलम की स्याही। अर्जी ना ठुकराओ मेरी अब तो कर सुनवाई, कुछ तो बोलो बाबा तोड़ो, कुछ तो बोलो बाबा तोड़ो मौन का तुम उपवास। हार के अब मैं बैठा बाबा तुझ पर ही विश्वास। हार के अब मैं बैठा बाबा तुझ पर ही विश्वास।